दोस्तों, जब वेदर ठंडा हो जाता है या ठंडे का मौसम आ जाता है तो इसलिए हमें कभी कभी हमारे गले में खांसी या खराश हो जाती है। तो एक साधारण घरेलू उपचार से हमें इससे राहत मिल सकती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक नेचुरल होम रेमेडी जो बहुत पुराना रेसिपी है, जिसे मैंने अपनी दादी नानी से सीखा था, जिससे आपकी गले की खराश और खांसी कम हो सकती है और इससे आप राहत पा सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, मैं जानती हूँ कि इंग्रेडिएंट लिस्ट थोड़ा बड़ा हो गया है, बट बिलीव मी दोस्तों, ये सारे इंग्रेडिएंट्स खांसी और सर्दी को कम करने में काफी इफेक्टिव होते हैं। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर अब हम एक ड्रिंक तैयार करेंगे। तो इसे बनाने के लिए आपको कुछ 5 से 6 तेज पत्ता, कुछ काली मिर्च, कुछ लौंग और कुछ इलायची लेना है और इसे एक गरम पैन में अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लेना है, ताकि मॉइस्चर, एक्स्ट्रा जो मॉइस्चर इसमें प्रेजेंट है वो चला जाए। तेज पत्ता, जिसे हम बे लीफ भी कहते हैं, इसकी प्रकृति गर्म होती है और लंग्स में जमा बलगम, म्यूकस और गले में खराश की ट्रीटमेंट के लिए ये बहुत अच्छा होता है। काली मिर्च में मौजूद कफ निष्कासन गुणों के कारण ये खांसी, नेजल इन्फेक्शन और साइनस में राहत दिलाता है। इलायची, इसमें खांसी रोधक और म्यूकोलिटिक प्रॉपर्टीज होती हैं, जो बलगम उत्पादन को कम करता है, जिससे हमारी शरीर में खांसी या सर्दी को कम करने में मदद करता है। ये लंग्स में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और सांस प्रक्रिया को बेहतर बनाने में मदद करता है। और इसके साथ हम लेंगे लौंग, जो हमारी गले की खराश को शांत करने में सबसे पसंदीदा घरेलू उपचारों में से एक है। उसके बाद जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसे ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लेना है। फिर आपको इसको एक एयर टाइट कंटेनर में रख देना है। और हम लोग कुछ तुलसी के पत्ते लेंगे, जिसमें एंटी माइक्रोबियल, एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटी ट्यूसिव और एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज होने के कारण ये सर्दी खांसी के लक्षणों से राहत दिलाने में फायदेमंद है। दोस्तों, सूखी खांसी में भी तुलसी काफी इफेक्टिव है। एक और इंग्रेडिएंट है अदरक। अदरक एक पारंपरिक उपाय है सर्दी और खांसी को कम करने के, और दोस्तों ये साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है। ये एक बेहतरीन घरेलू उपचार है। ये सूखी या दमा वाली जो खांसी होती है, एस्थमेटिक खांसी, उसे भी कम करने में काफी इफेक्टिव है। दोस्तों, अब हमें एक पैन में पानी लेना है और इसमें तुलसी और अदरक को अच्छी तरह से कूट कर डाल देना है। जब पानी में बॉयल आ जाए तब इसमें ½ टीस्पून जो पाउडर मैंने तैयार किया है अभी अभी उसको डाल देना है और बचे हुए पाउडर को फ्यूचर यूज के लिए रख देना है। जब आपका पानी बॉयल हो जाए तब इसको आप स्ट्रेन करके कप में ले लीजिए और उसके बाद इसमें ताल मिश्री, जो पाम शुगर है, उसको मिला लीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ताल मिश्री, जिसे हम पाम शुगर भी कहते हैं, ये खांसी से लड़ने के लिए हमारी बॉडी की मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज करता है। तो आपका ड्रिंक तैयार है। ये आपको आपके गले की खराश और खांसी में काफी आराम देगा और आपको इसको चाय की तरह छोटे छोटे सिप में पीते रहना है। अपने गले की खराश और खांसी को कम करने के लिए इस होम रेमेडी को जरूर यूज कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और स्क्रीन पे दिए हुए वीडियोस को जाकर चेकआउट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, स्टे नेचुरल एंड स्टे हेल्दी। बाय।